हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल कविता तरबास ब्लॉग। और आज मैं बहुत लेट हो चुकी हूँ ब्लॉग करने में, क्योंकि सुबह उठते ही मैं काम लग गई थी तो मेरे को टाइम नहीं मिला ब्लॉगिंग करने का। तो अभी दोपहर के 1 बजे हुए हैं और मैंने बाकी घर की और जो बचती थी वो सफाई कर ली है। और अभी आज की सफाई में नंबर है हमारी गाड़ी का और हमारी स्कूटी का। तो अभी मैं फटाफट पहले गाड़ी साफ करती हूँ, फिर मैं स्कूटी साफ करती हूँ, धो देती हूँ गाड़ी को भी। इसकी भी दिवाली हो जाएगी और इसकी भी दिवाली हो जाएगी। Let's start. ठंडा ठंडा खोल दी। बहुत ठंडा पानी।
डाली मैं किसी बुरी तरिया एकदम से खाना दूंगी गाड़ी गाड़ी धोई थी कहीं गाड़ी धो के फर्श ना धो दिया बस धोऊंगी अब ये धोने लगी एक काम करती मेरे को वो बाल्टी दे दे बंद करके और ये पाइप लेके ये वाला धोया ठीक है मैं जब तक इसमें गेट और साफ कर दूँ तरफ का रखा कर ये बता दे सही में क्या करेगी फिर गेट के रगड़ दूंगी पीछे ये मम्मी वाले कमरे का पायदान भी दे दे मैंने एक पोछा डाल ले वहां पे थोड़ी देर नीतू एक पानी चला गया ओड में लगा ले थोड़ी 2 मिनट देख किससे लगेगा अभी तो बंद कर दे बेशक पहले सर किया इस काले पाइप को निकाल के सब साइड वाले में डाल दिए फिर ओढ़ने से निकालने के थोड़ा पानी अच्छा ठीक है इतना तरफ में सर किया इसने पीछे 더는 참을 수 없을 것 같아 매번 거짓말로 흔들어 난 나를 모든 게 다 상처로 남아 이미 어긋나버린 너와 나 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘